दोस्तों नमस्कार। यह नेजल ग्रेनुलोमा का केस है। इसमें हमने इंजेक्शन एंथियोमाइलिन और इंजेक्शन क्लोटेक्स और इंजेक्शन मेगलूडाइन और यहाँ पे इंजेक्शन डाइक्रिस्टीसिन दिया है। और जो भी नेजल डिस्चार्ज ये छींकने पर म्यूकोपुरुलेंट डिस्चार्ज जैसा कि दिख रहा है और ब्लड के क्लॉट्स भी इसमें है। नेजल ग्रेनुलोमा का केस था जो कि ट्रीटमेंट के बाद की स्थिति देखिए फुल्ली रिकवर्ड है। छींकने पर इससे ब्लड नहीं आ रहा है। बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर